लेडीज एंड जेंटलमैन, दिस इज योर कैप्टन स्पीकिंग। आज की फ्लाइट में आप सबका स्वागत है। हमारा क्रू आपका बहुत ख्याल रखेगा, लेकिन आपसे एक निवेदन है कि अपनी चोली टाइटली बांध लें ताकि दिल बाहर ना गिर जाए। जोगी आवे मैनू इथों दूर ले जा तू, सीने विचों दिल करे दम घुट को। ओ जोगी आवे मैनू इथों दूर ले जा तू, सीने विचों दिल करे दम घुट को। मुंदरा पवा के नाले मंजियां चढ़ा के, मुंदरा पवा के नाले मंजियां चढ़ा के, कीता जीना मुश्किल तू मेरा।